You're watching City News 24/7. आप सबका इस्तकबाल है सिटी न्यूज़ 24/7 पर। अकबरुद्दीन ओवैसी की जानिब से बारिश के सैलाब से मुतासिर चंद्रायनगुट्टा की आवाम को ज़रूरत की चीज़ें तकसीम किए। बालापुर हॉर्स पाउंड डैम टूटने से आवाम को काफ़ी नुकसान हुआ है। हबीब मिल्लत एजुकेशनल ट्रस्ट की जानिब से ब्रेड, दूध, ताज़ा पीने का पानी और दीगर फूड आइटम्स तकसीम किया गया। हर अहम खबरों के लिए सिटी न्यूज़ 24/7 को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर लाइक करें। क्या हुआ अभी तक आए नहीं गाड़ियाँ? चलो यार, काम करो, लोगों को दूध दो यार। फोटो में आना है लोग। चलो काम करो तो और पानी और बढ़ता है। अभी एक 2 दिन और चला है। हम जितना हो सकता है ऐलान करते रहे, पानी आ रहा, पानी आ रहा, पानी आ रहा बोलते रहे। बच गए, बस 2 मिनट में बच गए। मगर नहीं, हम 3 दिन से बोल रहे थे ना, 4 दिन से। देखेंगे क्या कर सकते हैं। देखेंगे चलो, देखेंगे चलो चलो बेटा, आगे चलो, आगे चलो।